चैप्टर नंबर ड्यूअल नेचर ऑफ द रेडिएशन एंड द मैटर। अब यहाँ पे हम क्विक रिवीजन करते हैं। तो इसमें आपको 3 टॉपिक पढ़ना है। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, क्योंकि ये इम्पॉर्टेंट है, तो आप यहाँ पे देख लो। उसके बाद डी ब्रॉगली वेवलेंथ तैयार करके जाना। दूसरा वेव नेचर ऑफ द मैटर, आप ये इम्पोर्टेंट करके जाना। लेकिन आप ये याद रखना कि इसमें से अक्सर कर क्वेश्चन ग्राफ पे बनते हैं, तो ग्राफ को आप सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी देना और सबसे ज़्यादा तैयार करना। फिर उसके बाद न्यूमेरिकल्स वगैरह देख लेना।